सेक्रेटरी बर्ड के पैरों की शक्ति को अफ्रीकी सवाना का सबसे घातक शिकारी माना जाता है। वे पतले, सीधे और लंबे पैर, जो दिखने में नरकट की तरह नाजुक लगते हैं, वास्तव में उनमें किसी भी जानवर को कुचलने लायक भयावह शक्ति निहित है। हर इंच मांसपेशी में शिकार की क्रूरता भरी है। यह बिजली की तरह तेज हमलावर और अभेद्य रक्षा कवच भी है। पिंडलियों पर मोटे, कठोर केराटिन के शल्क ढके होते हैं। शिकार के नुकीले दांत भी बस व्यर्थ के निशान छोड़ पाते हैं। गति, शक्ति और रक्षा का यह अद्भुत संगम वाले पैर सेक्रेटरी बर्ड को शिकारी पक्षियों की शीर्ष युद्ध क्षमता में रखते हैं। सही मायने में शिकारी पक्षियों में पैर किंग कहलाते हैं।